लोगों को क्या लगता है कि यार मेरे पास तो अच्छा फोन ही नहीं है, लेटेस्ट आईफोन नहीं है, इसकी वजह से मैं कंटेंट ही नहीं बना सकता। मेरे पास ना एकदम फुल फ्लेजेड सेटअप नहीं है पीसी का, बढ़िया लैपटॉप नहीं है, तो मैं एडिटिंग स्टार्ट नहीं कर सकता। मुझे ना बाइक चाहिए, नहीं तो मैं ऑफिस कैसे जाऊंगा। इतनी छोटी छोटी चीज़ों पे हम कंप्लेन करते हैं और हमें लगता है कि ये अगर नहीं होगा तो हम आगे का काम कैसे करेंगे। और वो सारी चीज़ें वांट्स होती है, नीड्स नहीं। तो हमें हमारी पेरेंट्स की जनरेशन से सीखना चाहिए कि ज़रूरतों को और चाहतों को डिफ्रेंशिएट कैसे करें।